कल को मैं अगर बड़ा आदमी बन गया तो बड़े बड़े लोगों के साथ उठना बैठना हो जाएगा। जैसा राज स्टार अज्जू भाई, फलाना ठिकाना, और बड़ी बड़ी गाड़ी, बड़े बड़े बंगले और बड़ी बड़ी रेयर रेयर आईडी मेरे पास होंगी। लेकिन ससुरा मेरे गरीब दोस्तों का क्या होगा? नहीं नहीं, इसीलिए मैं बड़ा आदमी नहीं बनूंगा। ससुरा कम से कम दोस्तों के साथ उठना बैठना तो रहेगा। दोस्तों के खातिर मुझे गरीब ही रहना पड़ेगा। भाईचारा होंटा। आप कहाँ से ज्ञानी बाबा?